الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم العلم حياة الإسلام وعماد الدين أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدق رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم حالك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم زمین و زمان تمہارے لیے سبحان مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے جنا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن سزائے مہن پہ ایسے منن یہ امن و اماں تمہارے لیے سبحان اللہ یہ مرحمتیں کہ کچی متیں نہ چھوڑی لتیں نہ اپنی غتیں یہ مرحمتیں کہ کچی متیں نہ چھوڑی لتیں نہ اپنی غتیں قصور کرے اور ان سے بھرے قصور جنا تمہارے لیے سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے لوا کے تنے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے سبحان اللہ سبحان اللہ آج کی یہ محفل دستار بندی اور رضا پوشی کے حوالے سے انعقاد پذیر ہے آپ نے مجھ سے پیشتر بڑے بڑے علماء خطبہ اور دانشوروں کو سماعت کیا ہے اور میرے بعد بھی آپ کو ایک بڑی عظیم شخصیت حضرت علامہ محمد شاکر علی نوری صاحب قبلہ امیر سنی دعوت اسلامی سے ان کا خطاب نایاب آپ کو سماعت کرنا ہے تھوڑی دیر کے لیے حاضر ہوں آج اس وقت پوری دنیا کی بات کرنے کی بجائے میں اپنے پیارے بھارت ملک ہندوستان کی بات کروں اس ملک میں جس طرح سے ہم اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں وہ سب ہماری نگاہوں کے سامنے ہے کہیں پر کوئی غربت کی چکی میں پس رہا ہے کہیں پر کوئی بے چینی اور اضطراب کی حالت میں ہے کہیں پر کسی کے مکانات پر خطرے کے بادل منڈلا رہے ہیں کہیں پر کسی کی شہریت ہی مشکوک ہے اسی طرح سے کوئی نہ کوئی مسئلہ ہر دن نیا نیا ہمارے اور آپ کے درمیان آتا رہتا ہے اور دنیا بھر میں سب کے مسائل جدا جدا ہیں لیکن یہاں ہمارے مسائل یہ ہیں کہ ہم آنکھ کھولتے ہیں اس سے پہلے ہمارے سر پر کوئی نہ کوئی مسئلہ منڈلا رہا ہوتا ہے کوئی نہ کوئی مسئلہ ہمارے سر پر دستک دے چکا ہوتا ہے ان سارے مسائل کا حل کیا ہے ہم دنیا کی ہر قوم کے سامنے کاندھے سے کاندھا لگا کر کے کھڑے رہنا چاہتے ہیں ہم دنیا کی ہر قوم کے سامنے آنکھ میں آنکھ ملا کر کے بات کرنا چاہتے ہیں ہم دنیا کے ہر انسان کے سامنے جو ہے وہ اس کے معیار کے مطابق اس کے برابر بیٹھنے کی اپنے اندر خواہش رکھتے ہیں آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ وہ قوم جسے قوم مسلم کہتے ہیں یہ قوم کوئی ایری گہری قوم نہیں ہے اس قوم کی شان یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ایمان والوں کا لقب امت مسلمہ کو عطا فرمایا کم و بیش 82 مقامات پر میرے اللہ نے یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر امت محمدیہ کو مخاطب فرمایا کہ وہ قوم ہے جس کے سر پر لقد کرمنا بنی آدم کہہ کر ان کے سر پر تاج عزت سجایا گیا تاج کرامت سجایا گیا لیکن وہ قوم
जिसने लोगों को जिंदगी गुजारने का शऊर दिया, वो कौन जिसने लोगों को रहने सहने का अंदाज अता किया, वो कौन जिसने लोगों को इमारतें बनाने के लिए नई जिहत अता की। क्या हमारे आने से पहले इस जमीन पर कोई ताजमहल जैसी इमारत दिखा सकता है? क्या हमारे आने से पहले इस जमीन पर कोई लाल किला जैसी इमारत दिखा सकता है? क्या हमारी जमीन पर कदम रखने से पहले खूबसूरत गुलबुलैया और इस तरीके की इमारतों का कोई तसव्वुर यहाँ पर नजर आता है? नहीं, हरगिज नहीं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अच्छे खानों का मिजाज अगर किसी ने लोगों को दिया है तो वो कौमे मुस्लिम है। उठने बैठने का खूबसूरत अंदाज अगर किसी ने दिया है वो कौमे मुस्लिम है। आखिर फिर क्या बात है? वो कौम जो एक इंकलाबी कौम थी, वो कौम जो एक रहनुमा कौम थी, वो कौम जो एक कायद कौम थी, वो कौम जो एक मुदब्बिर कौम थी, वो कौम जो एक मुफक्किर कौम थी, वो कौम जिसके अंदर कायदाना सलाहियत थी, वो कौम जिसके बारे में कल कहते हैं कि अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में और अफ्रीका के तपते हुए सहराओं दश्त तो दश्त है, दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे सुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। आखिर उस कौम को इतनी जिल्लत के दिन क्यों देखना नसीब हो रहे हैं? ये लोग चपरासी की नौकरी पर रखने के लिए भी तैयार नहीं है, लोग अपने बराबर बैठने भी नहीं देना चाहते। तो उसकी सबसे बड़ी वजह ये है, जिस जौहर की वजह से हमने लोगों को अपना गुलाम बनाया था, जिस जौहर की वजह से हमने लोगों को अपना महकूम बनाया था, जिस जौहर की वजह से हमने तख्त व ताज पर कब्जा किया था, वो जौहर हमसे छिन गया है, उससे हम कोसों दूर हो गए हैं। आप कहेंगे वो क्या है? हमारे पास सब कुछ तो मौजूद है। याद रखें, हमारे पास सब कुछ मौजूद है, लेकिन वो जौहर इल्म जिसकी बुनियाद पर कौमों की इमामत की जा सकती है, कौमों की सियादत की जा सकती है, कौमों की क़यादत की जा सकती है, आज कौम मुस्लिम के पास इल्म का वो मियार मौजूद नहीं है जो मुसलमानों के पास इल्म का मियार होना चाहिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, याद रखना इस्लाम में इल्म की अहमियत कितनी है। अल्लाह अकबर, खुतबे हज्जतुल वदा के मौके पर जो साहिब कुरान ऐलान करते हैं, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत नहीं, किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं, किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फजीलत नहीं, यानी के इंसान इंसान बराबर है। जिसने बराबरी का मसावात का अदल का दर्श दिया, जिसने महमूद अयास को एक सफ में खड़ा कर दिया, जिसने हबशी और अरबी को एक सफ में खड़ा कर दिया, वही साहिब कुरान पर कुरान नाज़िल होता है सबको बराबर बताने वाला कुरान जब इल्म के मैदान में बात करता है तो वहां बराबरी का तसव्वुर खत्म कर दिया जाता है और बताया जाता है कुल हल लदीना यालमूना वल्लदीना ला यालमून। सफेद और सिया चमड़ी की बुनियाद पर तुम सब बराबर हो, नस्ल के एतबार से तुम सब बराबर हो, अरबी और अजमी होने के एतबार से तुम सब बराबर हो। अब कभी तफरीक होगी तो 500 ग्राम की बुनियाद पे नहीं, अरबी और अजमी की बुनियाद पे नहीं, काले और गोरे की बुनियाद पे नहीं, बल्कि इस्लाम तफरीक कर रहा है। कुरान कहता है क्या पढ़े लिखे और अनपढ़ दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं नहीं, दोनों बराबर नहीं हो सकते, इसलिए कि अनपढ़ का मकाम और है, पढ़े लिखे का मकाम और है। अगर पूरे कुरान में आप देखेंगे तो दो ही जगह पे कुरान तफरीक करता है। नंबर एक, हल यस्तवी लदीना यालमून वल्लदीना ला यालमून, और एक दूसरे मकाम पर कुरान कहता है ला यस्तवी अस्हाबुन नार वा अस्हाबुल जन्ना। अनपढ़ पढ़े लिखे बराबर नहीं और जन्नती और जहन्नम बराबर नहीं। बराबरी का तसव्वुर कहां खत्म हो रहा है आप अंदाजा फरमाएं। इससे पता चला, अच्छा ये मैं कुरान पढ़ रहा हूं अभी, अभी सच्ची कायद की मैंने बात नहीं की, कुरान की बात की जा रही है।
कुरान कहता है कि पढ़े लिखे और अनपढ़, जानने वाले और ना जानने वाले बराबर नहीं है। इसका मतलब क्या है? इस्लाम में इल्म वालों की जो अहमियत है वो किसी और की अहमियत नहीं है। तो अगर अहमियत वाले बनना है, बल्कि बात आपको और बता दूं, इस्लाम में इबादत वालों की भी वो अहमियत नहीं है जो इल्म वालों की है। अगर आपकी तवज्जो मेरी तरफ है तो गौर फरमाएं। हनुमानगढ़ वालों, जिस इल्म ने हमें बुलंद किया था, आज उस इल्म से हम कोसों दूर हो गए। देखो इबादत वाले एक दो साल, पांच दस साल के आबिद न थे, बल्कि जो हजारों साल के आबिद थे और जिनको अपनी इबादत पर नाज था। एक तरफ वो हजारों साल के आबिदीन और एक तरफ वो हस्ती जिसने अभी तक एक सजदा भी नहीं किया। हैरत की बात ये है, एक तरफ हजारों साल की इबादत वाले और एक तरफ वो इल्म वाला जिसने अभी तक एक सजदा भी नहीं किया। कुरान उसके बारे में कहता है अल्लाह ने हजरत आदम को इल्मुल अस्मा अता फरमाया और फिर फरिश्तों के सामने पेश किया कि अगर तुम सच्चे हो अपने दावे में तो बताओ इनके नाम क्या है। फरिश्ते न बता सके, आज इसी कर गए जैसा कि उनकी शान थी, लेकिन हजरत आदम ने मुफस्सरीन के अकवाल के मुताबिक कि चीजों के नाम भी बताए, उनके काम भी बताए, इल्म से इतना मुतासिर किया कि फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के सामने सजदा है। सवाल लगा रहे हजरत आदम के सामने उन्होंने सजदा किया। तवज्जो कर, पहले नबी के भी इल्म की बात की जा रही है और आखिरी नबी के इल्म की बात की जा रही है, यानी कि सारे अंबिया इल्म लेकर के आए। इसका मतलब यह है हक की निशानी इल्म है, कोई नबी इल्म के बगैर नहीं आया। देखें, हजरत आदम इल्म लेकर आए, हजरत नूह इल्म लेकर आए, हजरत इदरीस इल्म लेकर आए, हजरत शीस इल्म लेकर आए। नबियों की दावत थी, दो दावत थी, एक तो ये कि अल्लाह एक है और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह आने वाले हैं, और नंबर दो इल्म। सुभान अल्लाह, सुभान। हर नबी इल्म की बात करता रहा, हर नबी इल्म। इसीलिए मेरे आका अलैहि सलाम फरमाते कि इल्म अंबिया की विरासत है, इल्म अंबिया की विरासत है। खातिमुन नबीयीन पर भी जो पहली आयत नाज़िल हुई, इक्रा, पढ़िए। आज हम पढ़ते नहीं। इल्म वो है जो सुलेमान को तख्त अता करता है। अल्लाह ने इख्तियार दिया, इल्म लोगे या बादशाहत लोगे, तो आपने इल्म लिया, इल्म की बरकत से बादशाहत दिया। तख्ते सुल्तान जब मंगाने की बात आई तो कौन लाया? कुरान कहता है जिसको अल्लाह ने किताब का इल्म दिया था वो लाया। कितने वक्त में लाया? पलक के झपकते लाया। बेशक बेशक। इल्म क्या है जो मिस्र के कैद खाने से हजरत यूसुफ को निकालकर मिस्र के ताज पहुंचा दिया करता है? मिस्र के कैद खाने से इल्म ने निकालकर मिस्र के तख्त ताज तक पहुंचाया, ये इल्म है। इल्म क्या है? अरब की बोरिया नशीन कौन जो नमक और काफूर में फर्क नहीं कर पाती थी, जब उनको अल्लाह के रसूल ने किताब का इल्म अता किया तो वो कौन आसमान हिदायत का तारा बन गए, वो कौन लोगों के लिए हादी और महदी बन गए, वो कौन लोगों के लिए अल्लाह अकबर रहनुमा उसूल फराहम करने वाली बन गई। लेकिन आज इतनी सारी बातें हम इल्म पर सुनते हैं, समझते हैं, लेकिन उस पर गौर नहीं करते, अमल नहीं करते। आज जैसे के वैसे हमारे बच्चे
जाहिल के जाहिल, अनपढ़ के अनपढ़, इल्म से कोसों दूर लोग बड़ी आसानी के साथ कहते हैं, मौलाना हम अपने बच्चों को कैसे पढ़ाएं, हम अपने बच्चों को तालीम कैसे दें, इसलिए कि हमारे पास पैसे नहीं है। इसका हम जायजा लेंगे अगर वक्त में गुंजाइश रही, लेकिन एक बात पहले मैं आपसे कह दूं, ऐ मेरे कौम के जवानों, जो बूढ़े हो चुके, वो अपनी जिंदगी पार कर चुके, जिंदगी की नैया पार निकाल चुके, अब हमें हालात और वक्त का के चैलेंजेस का मुकाबला करना है। आने वाला दौर खालिस इल्मी दौर होगा, आने वाले चैलेंजेस खालिस इल्मी चैलेंजेस होंगे। अगर हमने अपने बच्चों को इल्म से आरास्ता नहीं कराया, तो शायद हमारे बच्चे जानवरों से भी बदतरीन जिंदगी गुजारेंगे। याद रखना, दौलत की वो हैसियत नहीं है जो हम दौलत को सब कुछ समझ बैठे हैं, दौलत की हिफाजत के लिए भी इल्म का होना जरूरी है। अगर इल्म ना होगा तो आप दौलत की हिफाजत भी ना कर सकेंगे। उठाकर देखो मुगलों की तारीख को, मुगलों ने यही सोचकर अपने बच्चों को पढ़ाना बंद कर दिया था कि हम तो बादशाह हैं, हमारे बच्चों को पढ़ाने की क्या जरूरत है। अल्लाह अकबर, औरंगजेब तक के बच्चे पढ़ते रहे, उस वक्त तक के कितना सुनहरी दौर था। जहां अपने वक्त के बड़े इल्म वाले थे, शाहजहां के फिर चार बेटे हैं, वो चारों के चारों बड़े इल्म वाले थे। दारा शिकोह को ले ले, अपने वक्त का बड़ा अजीम इल्म वाला। सुल्तान औरंगजेब आलमगीर को ले ले, बड़े अजीम इल्म वाले। इसी तरीके से मुराद को ले ले, शुजा को ले ले, ये सब इल्म वाले। बेटी को इतना पढ़ाया कि सरकारे गरीब नवाज की जिंदगी पर सबसे पहली मुस्तनद किताब अगर अल्लाह लोगों के हाथों में आती है, तो शाहजहां की जहां आरा बेगम की लिखी हुई आती है। आपसे पूछना चाहता हूं, लोग आज कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, शाहजहां ने अपनी नबी की सुन्नत के मुताबिक अपनी बेटी को इतना इल्म दिया कि सुल्तान गरीब नवाज पर सबसे पहली किताब अगर बाजाब्ता लोगों के हाथ में आ रही है, तो शाहजहां की बेटी की लिखी हुई हाथ में आ रही है। उसके बाद से लेकर आज तक के गरीब नवाज पर जिन जिन लोगों ने लिखा, शाहजहां आरा बेगम की उस तहरीर से कोई जो है बेनियाज ना हो सका। इल्म वालों की जमात मौजूद है, मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवारों दारा शिकोह की तसनीफात हमारे सामने है, सुल्तान औरंगजेब आलमगीर की खिदमात हमारे सामने है, अल्लाह अकबर। लेकिन जब बाद में उन्होंने पढ़ाना बंद कर दिया, तो फिर आप क्या हुए? अल्लाह अकबर, अपनी हुकूमत को संभाल ना सके। शहजादे चाही हो जाए तो वो अंग्रेजों के हाथों कठपुतली बन सकते हैं। तो तुम तो फैक्ट्रियों के मालिक हो, तुम तो कारखानों के मालिक हो, तुम तो जमीनों के मालिक हो। अगर तुम्हारे बच्चे और हमारे बच्चे जाहिल होंगे, हिफाजत न कर सकेंगे, तबाही और बर्बादी के दहाने पर पहुंच जाएंगे। अपने बच्चों को पढ़ाओ, इसलिए कि तालीम हर दौर की जरूरत है, तालीम हर असल की जरूरत है, तालीम हर जमाने की जरूरत है। लोग तो ये कहते हैं मौलाना क्यों पढ़ाए, क्योंकि हम तो मालदार हैं। कुछ लोग कहते हैं नौकरी नहीं मिलती क्यों पढ़ाए। मेरे अफीज, हम नौकरियों के लिए नहीं पढ़ाते, हम अपने बच्चों को अच्छा इंसान बनाने के लिए पढ़ाते हैं, हम अपने रसूल के हुक्म पर अमल करने के लिए पढ़ाते हैं। देख लेना अनपढ़ की गुफ्तगू का अंदाज और पढ़े लिखे की गुफ्तगू का अंदाज, दोनों में फर्क होता है। अनपढ़ की तिजारत का अंदाज और पढ़े लिखे की तिजारत का अंदाज, दोनों में फर्क होता है। इसी तरीके से अनपढ़ के खाने का अंदाज, पढ़े लिखे के खाने का अंदाज, दोनों में फर्क होता है। अल्लाह अकबर, आइए उसकी एक मिसाल बताऊं। अल्लाह अल्लाह, आइए मैं ताजिर आपके सामने पेश करता हूँ, और आपको ऐसा ताजिर जरा आज पूरे हिंदुस्तान में पूरी दुनिया में ढूंढ करके बताए। एक बूढ़ी औरत एक ताजिर के पास आती है, और उस ताजिर के पास आकर कहती है, ऐ ताजिर ईमानदारी की बात करना। देखिए उसके जुमलों पर गौर करें, ऐ ताजिर ईमानदारी की बात करना कि ये ताखा मुझे कपड़े का पसंद आ गया। वो ताजिर कपड़े का ताजिर था, बहुत बड़ा ताजिर था और बड़ा दीनदार ताजिर था। अल्लाह अकबर, बहुत पढ़ा लिखा ताजिर था, जितनी रकम कमाता था उसकी 80% से बगदाद और कूफा के उलमा और मुहद्दिसीन का खर्चा पूरा करता था। इतना बड़ा ताजिर था। उसके पास बुढ़िया करके कहती है, ऐ ताजिर ईमानदारी की बात करना, तवज्जो ईमानदारी की बात करना, ईमानदारी की बात करना। ये कपड़े का ताखा मुझे पसंद आ
गया है, जितने में तुझे पड़ा है उतने ही में मुझे दे दे। उस ताजिर ने कहा, फिर अम्मी जान बड़ी अम्मा चार दिरहम देकर ये कासा लेकर के जाओ। उस बुढ़िया ने कहा, तुम मेरा मजाक करते हो, चार दिरहम में कई कपड़े का तासा मिलता है, चार दिरहम में कई कपड़े का तासा मिलता है। उस ताजिर ने कहा, बड़ी अम्मा नहीं मिलता मगर लेकर जा, क्योंकि तूने कहा ईमानदारी से बोलना, ईमानदारी से कहना, सुभान अल्लाह, जितने में तुझे पड़ा उतने ही में मुझे देना। तो कहा, ये कपड़े का ताका मैंने अकेले नहीं दिया था, मैंने दो ताकों को मिला के लिया था और इसकी कुल कीमत जो है वो 20 दिरहम थी। दो कपड़े के ताके मिलाकर मैंने 20 दिरहम में खरीदा और पहला ताका 16 दिरहम में बिक गया। तवज्जो करना, हनुमान करवा लो आपकी तवज्जो। वो बुढ़िया कह रही है, जितने में तुम्हें दिरहम में लिए थे पहला ताका 16 में बेच दिया, तो 16 में बेचा तो ये कितने में पड़ गया, ये सिर्फ 4 दिरहम में पड़ा। 4 दिरहम में लेकर जाओ, क्योंकि ईमान की बात है, मैं 6 दिरहम के लिए ईमान का सौदा नहीं कर सकता। अब आपसे पूछता हूं, ऐसे ताजिर हम में गुजरे हैं, आखिर उस ताजिर का नाम भी तो कुछ होगा। उसी ताजिर को दुनिया करोड़ों हनफियों का इमाम, इमाम आज़मानी सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद, जिंदाबाद। आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर आज 250 रुपए की चप्पल बेचते हुए मुसलमान अल्लाह की झूठी कसम खाता है तो ये जिहालत की वजह से खाता है। अगर आज 10 रुपए की सब्जी बेचते हुए मुसलमान अल्लाह की झूठी कसम खाता है तो ये जिहालत की वजह से खाता है। अगर आज मुसलमानों के घर में शादियों के मौके पर मुशरिकीन की रस्मात के मुताबिक डांडिया खेले जा रहे हैं या डीजे बज रहा है, उसकी वजह कुछ और नहीं है, उसकी वजह सिर्फ जिहालत है। जिहालत, इल्म का न होना, ये हर मुसीबत की जड़ है। अल्लाह अकबर। ऐसा ताजिर, आज के फिर मैं आपसे बात करूं, इल्म वाले का और अनपढ़ का बात करने का अंदाज देखो, मैंने अंदाजे तिजारत बता दिया। इससे पता चला कि जो नौजवान ये सोचते हैं, अगर हाफिज़े कुरान बन जाऊंगा तो मस्जिद में इमामत करना पड़ेगा, अगर आलिम दीन बन जाऊंगा तो मदरसा पढ़ाना पड़ेगा, मैंने कहा किस जालिम ने कह दिया कि हर हाफिज के लिए मस्जिद जरूरी है, हर आलिम के लिए मदरसा जरूरी है। पूछना चाहता हूं, इतना बड़ा इमाम जिसे दुनिया सिराजुल उम्मा काशिफुल गुम्मा नौमान बिन साबित कहती है, आखिर वो किस मस्जिद का मुलाजिम था, वो किस मदरसे का मुलाजिम था? मेरे इमाम इमाम आजम अपने वक्त के सबसे बड़े कपड़े के ताजिर थे और अल्लाह अकबर, तिजारत की बुनियाद पर ऐसी जिंदगी आपने गुजारी, ऐसी जिंदगी गुजारी कि शागिर्दों से कहते थे, हल्के कपड़े ना पहना करो, हल्की सवारियों पे ना बैठा करो, हल्के इस्तेमाल मत किया करो, पीछे पर खड़ा रहने वाला जितना कीमती पहन कर आता है आगे वाला उससे कीमती पहन करके खड़ा रहे, पीछे खड़े रहने वाला जितने का इत्र लगा कर आता है उससे ज्यादा कीमती आगे वाला लगा करके खड़ा रहे, पीछे वाला जितनी कीमती सवारी पे बैठ करके आता है आगे वाला उससे बढ़कर कीमती सवारी पर बैठे। लेकिन ये कब होगा? जब हम चंदों पर इत्तेफाक करने की बजाय खुद ताजिर बनेंगे। बहुत अच्छी, वाह वाह, बड़ी अच्छी फिक्र है, सुभान अल्लाह। हम वो दौर लाना चाहते हैं, वो दौर, मैं कोई तंज नहीं कर रहा, मैं भी इसी बिरादरी से, मेरा ताल्लुक भी इसी ग्रुप से, कोई वल्ला तंज नहीं कर रहा, बुरा नहीं मानना। क्या अल्लामा फजले खैराबादी मस्जिद के इमाम होने के साथ साथ हिंदुस्तान की कोर्ट के चीफ जस्टिस नहीं थे? अगर फजले हक मस्जिद का इमाम होकर के हिंदुस्तान की कोर्ट का चीफ जस्टिस हो सकता है तो आप और हमारा बेटा आईएएस ऑफिसर होकर के तरावी का इमाम क्यों नहीं हो सकता? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक, बहुत अच्छी बात, वाह। अगर औरंगजेब आलमगीर जामा मस्जिद में रमजान शरीफ में तरावी पढ़ा सकते हैं तो एक डॉक्टर और सर्जन हमारी मस्जिद के अंदर तरावी का इमाम क्यों नहीं हो सकता? हम क्यों मेहनत नहीं करते?
हम क्यों काबिज नहीं करते? लोग कहते कैसे होगा, हो चुका है, हम अपनी तारीख से नाबलद। एक बात आपको बताऊं, ये बात दिल पे लिख के रखना। उलमा बार बार कह रहे पढ़ो पढ़ाओ पढ़ो पढ़ाओ पढ़ो पढ़ो। हुकूमतों ने हमेशा कौम को जाहिल रखने की कोशिश की, अहले इख्तदार तबके ने हमेशा कौम को जाहिल रखने की कोशिश की, और नबियों ने हमेशा इल्म पे मेहनत की, अहले हक ने हमेशा इल्म पे मेहनत की। इसलिए कि बादशाह जानते थे जब तक कौम को जाहिल नहीं रखेंगे उस वक्त तक अपने इख्तदार की कुर्सी सलामत नहीं रहेगी। और आज के भी सियासी लीडरान अगर चाहिए इल्म की बात करते हो, लेकिन वो चाहते हैं कि इल्म को इतना महंगा करो, इतना टफ कर दो, इतना डिफिकल्ट कर दो सारे मामलात को कि कौन पढ़ने के लिए हिम्मत ना कर सके। लेकिन आपको मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, हम क्यों हुक्का पीते हैं, बंद कर दे हुक्का पीना। हम क्यों गुटखा खाते हैं, बंद कर दे गुटखा खाना। हम क्यों पान खा रहे हैं, बंद कर दे पान खाना। ईद के हम चार चार लिबास क्यों सिला रहे हैं, बंद कर दे चार चार पांच पांच लिबास सिलाना। अगर ईद पर एक ही लिबास पर ईद करना पड़े तो माँ बाप एक ही लिबास पे ईद करें, अगर एक भी नहीं धुले हुए कपड़ों पे ईद करना पड़े धुले हुए कपड़ों पे ईद करो। उस रकम को बचाकर सिर्फ 10 से 15 साल अपने बच्चों की तालीम पर खर्च करो। मुसलमानों, अगर हम 10 साल तक के नए कपड़े नहीं पहनेंगे तो हमारी शान में कौन सा फर्क आएगा? हमारे पास तो उस्मा मौजूद है, हुजूर सरकार गरीब नवाज 90 लाख काफिरों को ईमान की दौलत अता करने वाला, वो रश्के कलंदर हस्ती मदीने शरीफ से जो कुर्ता पहनकर चले थे वही कुर्ता उनका उस वक्त जिस्म से उतारा गया जब आपको गुस्ल देने के लिए तख्ते पे लेटाया जा रहा था। हुजूर सैयदुल उलमा महरैनी लिखते हैं कि वो कुर्ता कई किलो का हो गया था। वो कई किलो का कुर्ता क्यों हो गया था? जब कुर्ता फटता था तो पेवन पर पेवन लगते थे, पेवन पर पेवन लगते थे, पेवन पर पेवन लगते थे। इतनी कसरत से पेवन लगे कि गरीब नवाज कुर्ता कई किलो का हो गया। हमारे यहाँ ईद पर नया लिबास पहनना फर्ज वाजिब नहीं, अगर अल्लाह ने दिया है तो पहनो, अगर नहीं पहन सकते तो वो दौलत अपने बच्चों की तालीम पे खर्च करो। मुसलमानों, नए नए शौक पाल रखे हैं, कोई शराब में डूब रहा है, कोई जुए में करोड़ों रुपए हार रहा है, कोई हुक्के में लाखों रुपए लगा रहा है। मुसलमानों क्या हो गया, इंटरनेट पर मुसलमानों की जितनी दौलत खर्च हो सकती है उससे हजारों मुसलमान गरीबों के बच्चों की स्कूल की फीस भरी जा सकती है। मुसलमानों, हमें क्या हो गया, कभी सोचो तो सही, कभी गौर तो करो। सुन लो, इस तरह से कौम के दर्दनाक जलसे और दर्द भरी तकरीरें करने से कौन का कोई भला होने वाला नहीं है। जब तक कि हम अमली मैदान में कदम न रखेंगे, जब तक कि हम तालीम पे खर्च न करेंगे। पता नहीं लोगों को अच्छा लगता है या बुरा, अच्छा लगे या बुरा लगे, ना मुझे अच्छा लगाना ना बुरा लगाना। मैंने तो अपने यार की खुशी के लिए बात कह देना। मैं तो लोगों को यह भी कहता हूँ, 2 करोड़ का मस्जिद का ऊंचा मीनार बनाने की बजाय 1 लाख रुपए का मीनार बना करके बाकी पूरी रकम अपने बच्चों को ऊंचा बनाने के लिए खर्च कर दो। ऊंचे मीनार से कम ऊंची नहीं होती, ऊंचे इंसानों से कम ऊंची होती है। हुजूर अलैहिस्सलाम ऊंचे मीनार बनाने नहीं आए थे, हुजूर ऊंचे इंसान बनाने आए थे। हुजूर ने चबूतरे पे बैठकर इतने ऊंचे ऊंचे बना दिए कि जो उनको देखता गया वो मुसलमान। मैं पूछना चाहता हूँ, हुजूर का कोई एक ऊंचा मीनार बता दो, मैं गुलामी कर दूंगा, लेकिन मैं हजारों के ऊंचे इंसान बताता हूँ। लाओ अफजलुल बशर बादल अंबिया बिताकी सैयद अबू बकर सिद्दीक जैसा ऊंचा इंसान, लाओ उमर इब्ने खत्ताब जैसा ऊंचा इंसान, लाओ उस्मान गनी जैसा ऊंचा इंसान, लाओ अली जैसा
सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी नूर सैयद अमीरुल कादिर जब से ऊंच इंसान बनाने की बजाय ऊंची इमारतों पर तवज्जो हो गई कंपटीशन ऊंचे मीनारों पे होने लगा फला गांव में इतना ऊंचा है तो उससे बढ़ हमारा ऊंचा फला के पीर का गुंबद इतना खूबसूरत उसके पीर से बढ़ के मेरे पीर का गुंबद इतना खूबसूरत फला के मस्जिद का मीनार इतना खूबसूरत उससे बढ़कर मेरी मस्जिद का मीनार नादान मस्जिद के मीनार में कंपटीशन करने की बजाय मस्जिद के नमाजियों में कर लेते हैं कि उनके यहाँ दो फीस दो सफे लगती है तो हमारे यहाँ चार लगेगी उनके यहाँ चार लगती है हमारे यहाँ छह लगेगी उनके यहाँ लगती है हमारे आठ लगेगी उनके इमामों में कंपटीशन कर लेते उनके यहाँ कारी इमाम है तो हमारे हाफिज और आलिम होगा उनके यहाँ आलिम है हमारे यहाँ मुफ्ती और मुहद्दिस होगा ऐसा करते करोड़ दो करोड़ का मीनार बनाएंगे 5,000 का इमाम लाएंगे जिसको वुजू और गुस्ल के मसाइल भी नहीं पता जो इल्म और जो इल्म और इनाम के सही तरह जो इल्म को भी इल्म कहे उसको ऐसा अलग है अलीफ से तो आप बताए क्या हो गया हमारी कौन जो खुद इल्म का तलफ्फुज़ अदा न कर सके वो इमाम कौम को क्या इल्म की खराब मैं किसी की मुखालफत रिमायत करने लेकिन ये मेरे दिल का दर्द है मुसलमानों आओ इल्म की राह के मुसाफिर बने और एक बात आपको बताऊं खवातीन से कहता हूं इस रास्ते में जितना बड़ा रोल खवातीन अदा कर सकती है वो उनका अपना हिस्सा है खवातीन अपना रोल अदा करें इसलिए कि अगर बाप तवज्जो नहीं देता बच्चे को पढ़ाने में तो माँ आगे बढ़े इसलिए कि बाबा फरीद जैसा इंसान मिला हमें बाप ने नहीं पढ़ाया माँ ने पढ़ाया अब आप कहेंगे बाप ने क्यों नहीं पढ़ाया मैंने कहा थे नहीं तो कैसे पढ़ाते उनका विसाल हो गया था बाबा फरीद के अब्बा जान का विसाल हो गया था जब वो बच्चे थे महबूब इलाही को बाबा ने नहीं पढ़ाया अम्मा ने पढ़ाया क्योंकि उनका भी विसाल हो गया था साबिरे पाक को बाबा ने नहीं पढ़ाया माँ ने पढ़ाया उनके भी बाबा का विसाल हो गया गौसे आजम को जिनान तक पहुंचाने वाले अब्बा नहीं थे आज तो बहुत सहूलत का दौर है मैं कहता हूं खवातीन से ज़ेवरात के चक्कर में उलझने की बजाय हर शादी पर अच्छे लिबास का शौक की बजाय सीरियल और फिल्मों में डूबने की बजाय कि मुझे 24 घंटे में आधी रोटी खाना पड़े तो मैं आधी रोटी खाऊंगी वरना अपने बच्चे को अपना पेट काट करके पढ़ाऊंगी मुझे फाका करना पड़े तो फाका करूंगी और ये सिर्फ 10 साल तक आपको करना है एक बच्चे के पीछे आपको 10-12 साल मेहनत करना है इल्म सिखाओ साइंस हो टेक्नोलॉजी हो ज्योग्राफी हो लेकिन उससे पहले हर इल्म से पहले हमें अपने बच्चे को इल्म कुरान सिखाना ये इसलिए जरूरी है कि पहले अल्लाह की किताब फिर सबकी किताब पहले रब की किताब फिर सबकी किताब और एक बात आपको बताऊं अगर आदमी सिर्फ रब की किताब पढ़ ले तो फिर वो किसी किताब पढ़े ना पढ़े उसको जरूरत नहीं है लेकिन रब की किताब जब तक नहीं पढ़ता उस वक्त तक वो अच्छा इंसान नहीं बन सकता आप कहेंगे ये तेरा दावा कैसे क्या दुनिया में अच्छे इंसान नहीं साइंसदान नहीं ज्योग्राफीदान नहीं मैंने कहा अगर रब की किताब पढ़ते तो वो डॉक्टर किडनी चोर नहीं होते अगर रब की किताब पढ़ते तो बम बना करके बस्तियों को वीरान नहीं करते अगर रब की किताब पढ़ते तो इंजीनियर जो साल साल भर के अंदर ब्रिज गिर करके लोग उसके अंदर दब रहे दब के मर रहे हैं ऐसे ब्रिज न गिरते क्यों इसलिए कि इंजीनियर ने सीमेंट चोरी की जो मटेरियल जितना डालना था नहीं डाला अगर वो इंजीनियर रब की किताब पढ़ता तो फिर वो चोरी नहीं करता और जब चोरी नहीं करता तो ब्रिज वक्त से पहले नहीं गिरता और इतने लोगों की जनाजे नहीं उठते इतने लोगों की चिताएं ना जलती मैं कहता हूं रब की किताब की कितनी जरूरत है बल्कि अल्लाह के सच्ची कसम जो रब की किताब पढ़ ले वो लोगों की जिंदगियों से खेलना तो दूर की
की बात है, वो तो दूध में पानी मिलाकर भी नहीं बेच सकता। जो रब की किताब पढ़ लेता है वो दूध में पानी मिलाकर के भी नहीं बेच सकता। और एक बात आपको बताऊं, लोग कहते हैं मौलाना बड़ी पुरानी बात हो गई, इससे आज क्या होगा। मैंने कहा वल्लाह रब की किताब पे अमल करके देखो। आजकल बेटियां कहती है ना मौलाना कोई वजीफा बताओ कि अच्छा रिश्ता है। मैंने कहा मेरे पास बहुत अच्छा वजीफा है, और ऐसे घर का रिश्ता आएगा जिसका तसव्वुर भी नहीं करते हो। सबसे अच्छे घर का रिश्ता आएगा, बड़े घराने का रिश्ता आएगा। तो वो क्या तरीका है? मैंने कहा बेटियां मुत्तकी बन जाए, परहेजगार बन जाए, गुनाह छोड़ दे, आपको अच्छे घराने का रिश्ता आएगा। गुना छोड़ने के अच्छे घराने से क्या रिश्ता है? मैं तो कहता हूं अगर इसी में बात करें तो पूरी रात गुजरे, लेकिन चंद बातें सुने समझ आएगी। नंबर एक, गुना छोड़ने से जब अल्लाह मिल जाता है, तवज्जो आपकी, गुना छोड़ने से जब अल्लाह मिल जाता है तो रिश्ता क्यों नहीं मिल सकता? गुना छोड़ने से जब जन्नत मिल जाती है तो अच्छा घर क्यों नहीं मिल सकता? अब आप कहेंगे कोई दलील, हदीस है दलील। देखिए बहुत खूबसूरत हदीस, तवज्जो करना खवातीन की, और आप भी अच्छा रिश्ता चाहते हैं। बहुत मशहूर वाकया है, लेकिन बैकग्राउंड उसका आप देखेंगे तो आज के बैकग्राउंड में आपको बहुत खूबसूरत नतीजा मिले। यही तो बुजुर्गों की तालीमात की बरकतें हैं। आप बुजुर्गों की तालीमात कुछ एंगल से देखते हैं, आपको उससे आपको रोशनी मिलती भी नजर आती है। बड़ा मशहूर वाकया खुतबा उलमा से बहुत अच्छे अंदाज से आपने सुना होगा। मैं बाज़ाब्ता तौर पर कोई खिताबत का जवाब नहीं जानता, लेकिन बहुत सादगी से बयान करना चाहता हूँ, तवज्जो करें। मदीने मुनव्वरा में रात में अपनी सिया जुल्फों को अर्ज़े मदीने मुनव्वरा पर तान दिया है। खुद सियाने फलक दुरूदों के गजरे लेकर मालिक जन्नत की खिदमत में हाजिर हो रहे हैं। वक्त कामिरुल मोमिनीन जिसके नाम से कैसर और किसरा के ताजदार कांपते हैं, जानशीने दुआ जिसका जिक्र कुरान में, जिसका जिक्र तौरात में, जिसका जिक्र इंजील में, जिसका जिक्र जबूर में, वो फारूक आजम रियाया की खबरगीरी करने के लिए अकेले अपना हुलिया बदलकर मदीने मुनव्वरा की गलियों में घूम रहे हैं कि मेरी रियाया का क्या हाल है, अल्लाह के बंदों का क्या हाल है। ऐसे में एक मकान से एक बूढ़ी कपकपाती हुई आवाज आती है, बेटी उठो इससे पहले कि सो जाए और दूध में पानी मिला दो। एक बूढ़ी सी आवाज गूंजी, तवज्जो बहनों की खास तवज्जो, इससे बेहतर तावीज कोई नहीं दे सकता, इतना गारंटेड तावीज। पूरी आवाज कांपती हुई कहती, बेटी इससे पहले कि सुबह का सवेरा नमूदार हो जाए दूध में पानी मिला दो, कस्टमर आने से पहले, ग्राहक आने से पहले। फिर एक नौजवान सी आवाज उस सन्नाटे को तोड़ने लगी और अल्फाज यूं तरतीब पाए, अम्मी क्या तुम्हें याद नहीं अमीरुल मोमिनीन ने दूध में पानी मिलाकर बेचने से मना किया है। जैसी जवान आवाज वो सन्नाटे को तोड़ती है तो बूढ़ी आवाज फिर वापस से अपना जादू दिखाती है और कहती है, अरे अकल की मारी तकदीर की दुश्मन, तू कहती है कि अमीरुल मोमिनीन ने दूध में पानी मिलाने को मना किया, वो अमीर या तो मुसल्ले पे रो रहा होगा या तो बिस्तर पे सो रहा होगा, वो कहां देख रहा है। इतना कहना था कि फिर जवान आवाज ने उस शहर बड़ी आवाज पर एक मजीद शहर का जैवतिश्म तारी करके कहा, अम्मी जान अगर अमीर नहीं देख रहा है तो क्या खुदा बंदे कुद्दूस भी नहीं देख रहा है? अमीर नहीं देख रहा है, जिसकी बारगाह में खड़े होकर कयामत में जवाब देना है वो अल्लाह को देख रहा है। अल्लाह अकबर। अमीरुल मोमिनीन ने ये बात सुनी, आंखों में आंसू आ गए, जल्दी से वहां पर एक निशान लगाया, निशान लगा के घर गए, सुबह का इंतजार करने लगे, बेचैनी के साथ सुबह का इंतजार करने लगे। जैसे ही सुबह हुई, अल्लाह अकबर, अमीरुल
अमीन, सैयदना फारूक आजम ने अपने बेटों को जमा किया और जमा करने के बाद फरमाया, मेरे बच्चों मैं बूढ़ा हो गया हूँ, अब मैं निकाह नहीं कर सकता, मेरे बच्चों मैं बूढ़ा हो गया हूँ, अब मैं निकाह नहीं कर सकता, बताओ तुम में कौन है जो उस लड़की के साथ निकाह करेगा जो इतनी मुत्तकिया है, जो इतनी पास कि वो दूध में पानी इसलिए नहीं मिलाती कि अल्लाह देख रहा है, ऐसी बेटी को मेरे घर की बहू बनना चाहिए, बताओ कौन है तुम में जो उससे निकाह करेगा। एक साहबजादे ने कहा, अब्बा जी अगर आपकी मर्जी और हुक्म है तो मैं इस पर अमल करूंगा। और उसके बाद फारूक आजम खुद चल करके रिश्ता लेकर के गए और उसको अपनी बहू बना करके लाया। आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या उसका फोटो देखा गया था, क्या उसकी तस्वीर देखी गई थी, क्या उसका नसब देखा गया था, क्या उसका हसब देखा गया था, क्या उसके बाप दादाओं का कारोबार देखा गया था? नहीं, एक गुनाह से वो बची के अल्लाह देख रहा है। अमीरुल मोमिनीन के घर का रिश्ता चल करके आया और वो अमीरुल मोमिनीन की बहू बन गई। सिर्फ उमर इब्ने खत्ताब की बहू ना बनी, एक गुनाह से बचने की बरकत थी कि फारूक आजम की बहू भी बनी। और सिर्फ बहू नहीं बनी बल्कि अल्लाह अकबर, बहू बनने के बाद उसी से बेटी पैदा हुई और वो बेटी फिर किसी के साथ बिहाई गई और उस बेटी से जो बेटा पैदा हुआ उसका नाम है पहली सदी का मुजद्दिद हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रजी अल्लाह अन्हु। यानी के एक गुनाह से बचने की बरकत ने जहां अमीरुल मोमिनीन की बहू बनाया वहां पहली सदी के मुजद्दिद की नानी भी बना दिया। आपसे पूछना चाहता हूं, लोग कहते हैं ये हो रहा है वो हो रहा है, मैंने कहा अपने मसाइल का हल एक ही है, अल्लाह के फरमाबरदार बन जाओ। और ये उसी वक्त होगा जब अपने पास इल्म हो। आज हम गाली बकरे वजह इल्म है, अगर इल्म होता तो हमें पता होता कि गरीब नवाज फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिसने किसी मोमिन को गाली दी मरते वक्त तो उसकी जबान पे कलमे तैयबा जारी नहीं होगा। इल्म पे मेहनत करें, आओ इल्म पे कोशिश करें और कुरान इल्म पढ़ाएं। आइए अपनी गुफ्तगू को समेटते हुए क्योंकि आसार बताते हैं कि हजरत तशरीफ लाने वाले हैं, मैं अपनी गुफ्तगू समेट, आप लोग बलियों के मानने वाले हूं और बलियों में भी सबके मानने वाले हो, सब बलियों की शान बड़ी आला है, सबकी शान आला है अल्हम्दुलिल्लाह, सब हमारे ही हैं। लेकिन उन्हीं हमारों में से एक बुजुर्ग का जिक्र करता हूं, हमारे मुर्शिद तारिक उस सल्तनत हुजूर सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी महबूब यस्तानी। आपको पता चलेगा इल्म और उलमा की खिदमत की बरकत क्या है, तवज्जो करना। उनके मलफूजात छपे होंगे, मौलाना निजामुद्दीन यमनी रहमतुल्लाह अलैह ने जमा किया है, नाम है लताइफ अशरफी। हाँ, तकरीब के साथ भी आ गई, आप देखें। आजकल हम अब्बा का इशारे सवाब करने जब जाते हैं तो हम क्या करते हैं, खाना खिलाते, तो रखे जो आएगा इधर आए, हजरत भी इधर ही तशरीफ लाए। लेकिन बहुत कीमती बात हुई, इख्तितामी बात है, तो बहुत सी जहन में, लेकिन वक्त की नजाकत को देखकर हजरत जैसी तशरीफ लाएंगे मैं बात मुकम्मल करूंगा, इसलिए कि हमें वक्त पे निकलना भी। लेकिन तवज्जो फरमा, आज मदरसे हमारी नजरों में कांटा है, उलमा हमारी नजरों के अंदर डाउटफुल है। अगर एक डॉक्टर टीचर नजर आता है हम उसके लिए उठ के खड़े होते हैं, हमारे बेटे के वलीमे में अगर डॉक्टर आ जाए तो उसको पहले बिठाएंगे, मौलवी आ जाए तो उसको देख के नजर चुराएंगे। हालांकि जब तक ये मौलवी खुतबा नहीं पढ़े बहू बेटे पे हलाल नहीं हो सकती जब तक इजाब कबूल न करवा दे। इसकी वजह से बहू बेटे पर हलाल होगी, बहू बहू कहलाने के काबिल हुई, दामाद दामाद कहलाने के काबिल हुआ, वे जब उसी वक्त तक बस निकाह तक, निकाह के बाद तू कौन मैं कौन ये। जब तक ये कौम उलमा के पीछे चलती रही इसमें औरंगजेब जैसे लोग रहे, शाहजहां जैसे लोग रहे, जब से इस कौम ने उलमा की आंखें आना शुरू किया ये कौम जिंदा होकर भी मुर्दा है जी। हाँ, बस इतना कहूंगा उलमा से हाथ जोड़ करके बुरा नहीं माने, लेकिन हमें भी चापलूस बनने की बजाय फजलियत जैसे बनने की जरूरत है, काफी मुरादाबादी बनने की जरूरत है। हजार रुपए के लिए हम किसी बदअकीदे के निकाह के ऊपर अपने ईमान का सौदा न करें,
हम हक बोलने की जरूरत अपने अंदर पैदा करें। मुसल्ला जाता है तो चला जाए, लेकिन हमारी जबान पर मसलक की जो बोली है वो रखे। और हमारा उठना बैठना भी इमाम आजम अबू हनीफा की नकल में होना चाहिए। हमारी जिद और हमारी हट भी अहमद इतने अंबल की याद दिला देना चाहिए। ये हमारा अंदाज होना चाहिए। हालांकि आप लोग हैं ऐसे, मैं सबसे ज्यादा निकम हूँ आप लोगों में, लेकिन बहरहाल गुजारिश की जो कर दी, इशारों में बहुत बात कह दी गई, इससे ज्यादा नहीं कही जा सकती। ये पब्लिक की इस्लाह के लिए, उलमा की इस्लाह के लिए, मेरी कोई औकात भी नहीं कि मैं उलमा की इस्लाह करूं, मैं इनकी जुतियां बदलाव हूं, मेरी कोई हैसियत नहीं। लेकिन रोना इसी पर आता है, अगर रोना इसी पर आता है कि हमारा उठना बैठना जब लोगों को मशगूल कर दे तो भी बात ही बात है। बात याद रखें, हमारा वकार हमारा वकार। बल्कि अभी बुखारी शरीफ जो है, बुखारी शरीफ अभी उसकी आखिरी हदीस का दर्स होगा। हजरत इमाम बुखारी का तालिबे इल्मी का दौर था, जो नए बच्चे बच्चे उनसे गुजारिश है, उनका तालिबे इल्मी का दौर था। आप मालदार बाप के बेटे थे, बहुत मालदार बाप के बेटे थे, और आपके बाबा ने आपके लिए बहुत माल छोड़ा था। तो आप जो है वो 1000 दिरहम अपनी जेब में लेकर जा रहे थे। जो चोर लोग होते हैं ना, वो जेब देख कर अंदाजा कर लेते होगा कितना रुमाल होगा कि मोबाइल होगा। अभी भी बहुत जो होते हैं भाई, हर आदमी को प्रैक्टिस होती है ना, आप जानते हैं, हर फील्ड का आदमी नजर से पहचान लेता है। जैसे जो लोग इंजीनियर होते हैं वो लोग जान लेते हैं इमारत में कैसे क्या बनाया गया, ये क्या हुआ, वो क्या हुआ। ये उलमाए किराम है, जैसी मुकर्रर आयत पढ़ता है इनको अंदाजा हो जाता है ये क्या बोलने वाला है। यानी जो इस फील्ड का आदमी उसको सब पता चलता है। तो ऐसे ही चोर को ही पता चलता है, जेब में रुमाल है, मोबाइल है, पैसे है तो कितने हैं, बड़े माहिर होते हैं। तो हजरत इमाम बुखारी बच्चे थे, नन्हे से थे, जेब के अंदर इमाम बुखारी बचपने में थे, नन्हे से थे, ये तो है, लेकिन 14 साल और 11 साल की उम्र में वो आलिम हो चुके थे और किताबें निताबें लिखी है। उनके पास लाइट का इंतजाम नहीं था उस वक्त, रोशनी का इंतजाम नहीं था, तो चांद की रोशनी में बैठकर किताबें लिखते थे ये इमाम बुखारी। ये वो हस्ती है। बहरहाल उम्र छोटी सी थी, जेब के अंदर 1000 दिनार थे या दिरहम थे। आपको कश्ती से सामने की तरफ जाना था, बहुत ध्यान से सुनना, बिलखसूस मेरी बिरादरी का तबका ख्याल से सुने, ये नए फारिगीन ख्याल से सुने। जा रहे कश्ती में बैठे, वो चोर चोट्टा भी साथ में बैठ गया। दीन दरिया में कश्ती पहुंची, उसने शोर किया, मेरे हजार दिनम। जो मल्ला था कश्ती चलाने वाला, उसने कहा सबकी झड़की लो, सबको चेक करो। तो चोर की साजिश क्या थी, सबको चेक करेंगे तो बच्चे को चेक करेंगे। बच्चे के पास 1000 कहां से आ सकते, बच्चे के पास तो 1000 नहीं आ सकते ना, तो मशकूक कौन होगा, बच्चा होगा। सबको चेक किया, आखिरी में इमाम बुखारी की बारी आई। इमाम बुखारी को चेक किया तो उनके पास भी पैसे नहीं निकले। बाहर कश्ती के बाहर उतरे किनारे पर, जाने लगे तो चोर ने कहा बच्चे तेरे पास तो 1000 थे ना, क्या किया तुमने। इमाम बुखारी ने फरमाया मैंने उसको दरिया में डाल दिया। दरिया में क्यों डाला, तेरे ही तो थे फिर तूने क्यों डाला। फरमाया मैं जानता था जब मुझे चेक करेंगे, जब मुझे चेक करेंगे तो मेरे पास पैसे दिनार मिलेंगे, दिरहम मिलेंगे, और मैं लाख कसमें खाऊं तू बड़ा है उम्र में, मैं छोटा हूं, वो मेरी बात का एतबार नहीं करेंगे। तो क्या होगा, ये जो होलिया है ना मेरा उलमा वाला होलिया, ये होलिया बदनाम हो जाएगा। इस होलिये में चोर लोग होते हैं, इस होलिये में डाकू लोग होते हैं। तो इस होलिये वाले को जब भी कश्ती का मल्ला देखेगा, अपनी कश्ती में कभी इज्जत से दिखाएगा नहीं, बल्कि बैठने की इजाजत नहीं देगा। तो मैंने सोचा 1000 दिरहम खो देना आसान है, लेकिन उलमा के होलियों को बदनाम होने से बचा लेना मेरे लिए। अफसोस की बात यह है कि वकील को कोर्ट में देखकर लोग अदब के साथ खड़े होते हैं, लेकिन इस होलिये का मजाक क्यों बनता है। इसलिए कि कहीं ना कहीं शायद इस होलिये की अजमत का, इसका तकद्दुस का हमने लिहाज नहीं रखा। कहीं ना कहीं हमसे चुड़क हुई वो भूला हुआ सबक हमें भी फिर से याद करना है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, तो अर्ज ये कर रहा था कि आज इसाले सवाब के लिए, इसाले सवाब के लिए हम लोग खाना खिलाते हैं, कुआं खुदवाते हैं, बोरिंग खुदवाते हैं, मशीनें बनवाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, सब करते हैं, अच्छी बात है। लेकिन आपसे कहूं, इसाले सवाब के लिए
अगर आप इल्म के मैदान में खिदमत करोगे अब्बा के लिए, पीर के लिए, दादा के लिए, और इस सारे सवाब की रकम को आप इल्म के मैदान में खर्च करोगे, तो मस्जिद वगैरह बनाने पर भी जो आपको अजर मिलता है उससे ज्यादा अजर आपको इल्म के रास्ते में खर्च करने के लिए। वो क्यों? इसलिए कि मस्जिद में अच्छा इमाम जो मिलता है वो इल्म की वजह से तो मिलता है। अगर इल्म ना रहे तो फिर आपको अच्छा इमाम कहां से मिलेगा? दुश्मनान इस्लाम की नजरों में जो मदरसे गढ़ते, इसीलिए गढ़ते कि यही मदरसे हैं जिन्होंने करखी जैसे लोग पैदा किए, राजी जैसे लोग पैदा किए, गजाली जैसे लोग पैदा किए, जिन्होंने फलसफे को कलमा पढ़ाया, जिसने अब्दुल कादिर जिलानी और गरीब नवाज जैसे लोग पैदा किए। खानकाहों की बहारें दर्शगाहों की वजह से थी और दर्शगाहों के अंदर रूहानियत का निजाम खानकाहों की वजह से था। ये दोनों चीजें साथ साथ चलती रही। अब आइए उसी खानकाहियत की आबरू हजरत सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर सुन्नानी का के मलफूजात में से एक मलफूज पढ़ो। हजरत मखदूम साहब कुरान की एक आयत की तशरीह कर रहे हैं, वो आयत है सूरतुन नबा की आखिरी आयत, वयकूलु काफिर या लैतनी कुंतु तुराबा। ये सूरतुन नबा की आखिरी आयत है। देखो उल्मा मौजूद है, आप आपको शायद मुश्किल लगे लेकिन आप समझे, उसको समझने की कोशिश करेंगे तो समझ जाएंगे। कुरान की एक आयत का एक माना नहीं होता, ये बात याद रखिए, बल्कि कुरान की एक एक आयत के 70,000 माना है। और इमाम अब्दुल वाहब शारानी तो यहां तक लिखते हैं, इस पर भी बस नहीं, कुरान जिंदा किताब है, नुज़ूल कुरान बढ़ हो चुका, लेकिन मानिए नुज़ूल कुरान आज भी मोमिनों के दिल पर हो रहा है। कुरान का माना आज भी मोमिनों के दिल पर नाज़िल हो रहा है। हज़रत शहीदान हज़रत इस्तिफ़ा नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हज़रत अल्लामा शाकिर अली नूरी साहब क़िबला, अमीर सुन्नी दावत इस्लामी, नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने हुज़ूर मुफ्ती आज़म राजस्थान, फैज़ाने हुज़ूर मुफ्ती आज़म राजस्थान, दारुल उलूम फैज़ाने रज़ा, दारुल उलूम फैज़ाने रज़ा, अल्लामा शाकिर नूरी साहब क़िबला, उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब बात अब होकर बैठ जाए। खलीफाए हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद अल्लामा शाकिर अली नूरी साहब क़िबला, अल्लामा शाकिर अली नूरी साहब, जिसकी खिताबत ने आलम इस्लाम में इंकलाब बपा किया है, वो हस्ती तशरीफ ला चुकी है और हम भी इन्हीं के दस्तरखान इल्मों के खोशा चीन है और इन्हीं से सुन करके आपको सुनाते हैं। इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को के वयकूल काफिर या लैतनी कुंतु तुराबा का एक माना ये भी है। एक तो माना यह है जो बिल्कुल जाहिर है, जिस पर सबका इत्तेफाक है कि काफिर कयामत के दिन अल्लाह का अजाब देखकर तमन्ना करेंगे कि काश हम मिट्टी हो जाते। तो आप का मतलब होता है मिट्टी के, वो मिट्टी होने की तमन्ना करेंगे। लेकिन मखदूम साहब उसका एक माना यह भी बयान फरमाते हैं कि तुराब एक काफिर का नाम था, तुराब एक काफिर का नाम था, और तुराब नाम के उस काफिर वो रास्ते से जा रहा था तो उसने देखा कि एक मुसलमान का बच्चा इल्मे दीन के लिए कलम उठाकर कुछ लिख रहा है, तो उस बच्चे का कलम गिरता है जमीन पर, तो तुराब नाम का वो काफिर मुनकिर इस्लाम उस कलम को उठाकर उस बच्चे के हाथ में दे देता है, कौन? तुराब। और फिर उसके बाद तुराब को मौत आ जाती है। तो जब कयामत के दिन मैदान महशर बपा होगा तो काफिर देखेंगे कि तुराब जन्नत में जा रहा है
तो काफिर तो राब को कहेंगे हो तो राब, तू भी तो काफिर था, तो तू कैसे जन्नत में आ गया? तो तुराब कहेगा काफिर जरूर था, लेकिन एक मुसलमान का बच्चा इल्मे दीन के लिए कलम उठा के कुछ लिख रहा था, उसका कलम जमीन पे गिरा, तो जमीन से कलम उठाकर उस तालिबे इल्म को मैंने दे दिया। वो कलम उठाकर देने की बरकत थी कि मरने से पहले अल्लाह ने मुझे ईमान की दौलत अता फरमाई और मरने के बाद अल्लाह ने मुझे जन्नत का मुस्ता अता फरमा दिया। सुभान अल्लाह। उस वक्त काफी के मंजर देखकर कहेंगे या नहीं तनी काश कुन तो तुराबा, हम भी तुराब होते, यानी किसी मुसलमान तालिबे इल्म को एक कलम उठाकर दे देते तो हमें भी ईमान मिलता, मौत के बाद जन्नत मिलती। आप मुझे बताएं, उसने खुद का कलम खरीद करके नहीं दिया, अपनी जेब से नहीं दिया, अल्लाह अकबर, उसको बस उसी का कलम गिरा हुआ उठाकर दे दिया। जो तालिबे इल्म का कलम उठाकर दे दे तो मरने से पहले उसको ईमान मिल जाए और मरने के बाद जन्नत मिले। जो दौलत से इल्म की खिदमत करते हैं, उलमा की खिदमत करते हैं, अल्लाह उनको कितना इनाम अता फरमाएगा। इसलिए इल्म और उलमा की तरफ तवज्जो करें और इल्म की खिदमत करें। आखिर में जो है वो इमाम अहले सुन्नत की किताब तदबीर फलाह नजात और इस्लाह के तीन निकात आपकी खिदमत में पेश करूं, जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं कि मुसलमानों को इस वक्त जरूरत है कि वो हर तरफ से तवज्जो हटाकर इन तीन निकात पर मेहनत करें, क्योंकि इमाम अहले सुन्नत का दौर भी ऐसे ही दूसरी और पहली आलमी जंग के दरमियान था जैसे तीसरी आलमी जंग के दरमियान हम हैं। इमाम अहले सुन्नत ने तीन निकात बयान किए थे, उसका खुलासा पेश कर रहा हूँ। मुसलमान इस पे मेहनत करें, नंबर एक दीनदार बनो और सच्चे दीनदार बनो, नंबर दो मालदार बनो, खूब मालदार बनो, लेकिन जुआ खेल के नहीं, सट्टा खेल के नहीं, हराम कारोबार से नहीं, बल्कि मेहनत से मालदार बनो। तो इसलिए कि हमारे गौस पाक भी मालदार थे, हमारे इमाम आजम भी मालदार थे और हमारे रसूल अल्लाह भी मालदार थे, और हमारे मालदारों की फहरिस्त है दीनदार बनो, मालदार बनो। नंबर तीन एजुकेशन को बहुत आम करो, कोई जाहिल न रहने पाए। यही हमारा पैगाम, यही सुन्नी दावत इस्लामी का पैगाम, यही उलमाए अहले सुन्नत का पैगाम, यही हमारी खानकाहों का पैगाम। दीनदार बनिए, मालदार बनिए और इल्म को आम कीजिए, कोई जाहिल न रहने पाए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए, गुफ्तगू के दरमियान कोई गलतियों को अल्लाह माफ फरमाए। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन वअतूबु इलैह वमा अलैना इल्लल बलाग।